आपका स्वागत है। आज की प्रमुख खबर इस प्रकार से है। अगर आप हेल्दी स्लीप पैटर्न को फॉलो नहीं करते हैं तो आपको हार्ट फेल का खतरा हो सकता है। अमेरिकन हार्ट एसोसिएशन की प्रमुख पत्रिका सर्कुलेशन में प्रकाशित शोध में इस बात का खुलासा हुआ है। इस शोध में 37 से 73 साल की उम्र के 408,802 बायोबैंक प्रतिभागियों को शामिल किया था। शोध के मुताबिक हेल्दी स्लीप पैटर्न अपनाने वालों में हार्ट फेल का जोखिम अनहेल्दी स्लीप पैटर्न वालों की तुलना में कम होता है। शोधकर्ताओं ने कहा कि सुबह समय से उठना, 7 से 8 घंटे की नींद लेना हेल्दी स्लीप पैटर्न के अहम लक्षण हैं। पर्याप्त नींद लेना लाभदायक। शोधकर्ताओं का कहना है कि नींद में बार बार परेशान होना, खर्राटे लेना, नींद न आना और रात भर जगे रहना या फिर जरूरत से ज्यादा सोना दिल के स्वास्थ्य के लिए। शोध में बताया गया है कि 26 मिलियन से ज्यादा लोग हार्ट फेल से प्रभावित हैं और इसका अहम कारण अनहेल्दी स्लीप पैटर्न को माना गया है। न्यू ऑर्लिन्स में तुलिन यूनिवर्सिटी के ओबेसिटी रिसर्च सेंटर के एमडी, पीएचडी, कॉरेस्पॉन्डिंग लेखक, एपिडेमियोलॉजी के प्रोफेसर और निदेशक लुक वाई ने कहा कि हेल्दी स्लीप पैटर्न, नींद की 5 बातें खर्राटे, अनिद्रा, सोने की अवधि, जल्दी उठना और रात भर जगे रहना पर निर्भर करता है। हमें शोध में पता चला है कि पर्याप्त नींद लेना दिल के स्वास्थ्य के लिए लाभदायक है। अगर आप हेल्दी स्लीप पैटर्न को फॉलो नहीं करते हैं तो आपको हार्ट फेल का खतरा हो सकता है। अमेरिकन हार्ट एसोसिएशन की प्रमुख पत्रिका सर्कुलेशन में प्रकाशित शोध में इस बात का खुलासा हुआ है। इस शोध में 37 से 73 साल की उम्र के 408,802 बायोबैंक प्रतिभागियों को शामिल किया था। शोध के मुताबिक हेल्दी स्लीप पैटर्न अपनाने वालों में हार्ट फेल का जोखिम अनहेल्दी स्लीप पैटर्न वालों की तुलना में कम होता है। शोधकर्ताओं ने कहा कि सुबह समय से उठना, 7 से 8 घंटे की नींद लेना हेल्दी स्लीप पैटर्न के अहम लक्षण हैं। पर्याप्त नींद लेना लाभदायक। शोधकर्ताओं का कहना है कि नींद में बार बार परेशान होना, खर्राटे लेना, नींद न आना और रात भर जगे रहना या फिर जरूरत से ज्यादा सोना दिल के स्वास्थ्य के लिए हानिकारक होता है। शोध में बताया गया है कि 26 मिलियन से ज्यादा लोग हार्ट फेल से प्रभावित हैं और इसका अहम कारण अनहेल्दी स्लीप पैटर्न को माना गया है। न्यू ऑर्लिन्स में तुलिन यूनिवर्सिटी के ओबेसिटी रिसर्च सेंटर के एमडी, पीएचडी, कॉरेस्पॉन्डिंग लेखक, एपिडेमियोलॉजी के प्रोफेसर और निदेशक लुक वाई ने कहा कि हेल्दी स्लीप पैटर्न, नींद की 5 बातें खर्राटे, अनिद्रा, सोने की अवधि, जल्दी उठना और रात भर जगे रहना पर निर्भर करता है। हमें शोध में पता चला है कि पर्याप्त नींद लेना दिल के स्वास्थ्य के लिए लाभदायक है। यह कहता है आंकड़ा। बता दें कि शोध में शामिल प्रतिभागियों के स्लीप बिहेवियर को टच स्क्रीन प्रश्नावली से जुटाया गया। इसमें नींद की अवधि को 3 समूहों, जिसमें बहुत ही कम नींद, 7 घंटे से कम नींद और 7 से 8 घंटे की नींद में बांटा गया। इसमें उन प्रतिभागियों को भी शामिल किया गया जो दिन में 9 घंटे से ज्यादा की नींद लेते हैं या फिर दिन में सोते रहते हैं। इस अध्ययन से यह बात सामने आई कि हेल्दी स्लीप पैटर्न वाले लोगों में दिल के स्वास्थ्य का खतरा अनहेल्दी स्लीप पैटर्न वालों से 42% कम है। बता दें कि शोध में शामिल प्रतिभागियों के स्लीप बिहेवियर को टच स्क्रीन प्रश्नावली से जुटाया गया। इसमें नींद की अवधि को 3 समूहों, जिसमें बहुत ही कम नींद, 7 घंटे से कम नींद और 7 से 8 घंटे की नींद में बांटा गया। इसमें उन प्रतिभागियों को भी शामिल किया गया जो दिन में 9 घंटे से ज्यादा की नींद लेते हैं या फिर दिन में सोते रहते हैं। इस अध्ययन से यह बात सामने आई कि हेल्दी स्लीप पैटर्न वाले लोगों में दिल के स्वास्थ्य का खतरा अनहेल्दी स्लीप पैटर्न वालों से 42% कम है। हानिकारक होता है। अगर खबर पसंद आए तो लाइक एंड शेयर जरूर करें। हो सके तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। अजय न्यूज़। आप अपने शहर की भी खबर दे सकते हैं। अजय न्यूज़ में गांव की भी खबर दे सकते हैं, तहसील की भी खबर दे सकते हैं। आप अजय न्यूज़ को